हाय फ्रेंड्स, किरण एकेडमी के यूट्यूब चैनल में आपका वेलकम है। आज का हम लोग का टॉपिक है ट्रेन। ट्रेन से हम लोग विभिन्न प्रकार के क्वेश्चनों को देखेंगे, जिसमें साथ में भी पिछले वीडियो में मैंने कॉन्सेप्ट की चर्चा की थी, जिससे कि बहुत बच्चे का रिक्वायरमेंट है नहीं से इससे कुछ क्वेश्चन भी सॉल्व करवाया जाए। तो आज हम उन्हीं क्वेश्चनों को लेकर आपके सामने आए हैं। और जो क्वेश्चन मैं आज लेकर आऊँ, आपके कम्पिटिटिव एग्जाम जितने भी अभी आगामी एग्जाम है, उन सभी एग्जामों में 1 से 2 क्वेश्चन पूछे जाने की संभावनाएं हैं। तो आप इस चैप्टर को बहुत ही ध्यान से देखें और अंत तक देखें। जितने भी मैंने कॉन्सेप्ट को आप लोग पहले पढ़ा रखा है, उन्हीं सब कॉन्सेप्ट से आज के क्वेश्चनों को हम सॉल्व करेंगे। साथ में जो बच्चे आज नए हैं वो भी ध्यान से देखें, क्योंकि उनके लिए भी जो भी कॉन्सेप्ट मैंने पहले बताया हूँ वो कॉन्सेप्ट को साथ में चर्चा करें। और क्वेश्चन आपसे यह है कि एक 200 मीटर लंबी रेलगाड़ी 72 किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से चलती है और 160 मीटर लंबे प्लेटफॉर्म को पार करने में यह रेलगाड़ी कितना समय लेगी। तो अब देखिए, इस क्वेश्चन को आप चुटकियों में कैसे सॉल्व कर सकते थे। यहाँ पे देखिए, टोटल डिस्टेंस इक्वल टू 200 मीटर दिया गया है, राइट। यहाँ पे जो 72 किलोमीटर बराबर है, तो इससे आपसे पूछा गया है टाइम। तो टाइम इक्वल टू क्या होता है आपका? टाइम इक्वल टू होता है डिस्टेंस बाय स्पीड। अब देखिए, आपको डिस्टेंस पता करना है, तो पहले तो यहाँ पे दिया गया है 200 मीटर, जो कि ट्रेन की लंबाई है, 160 मीटर प्लेटफॉर्म की लंबाई है। टोटल को आप ऐड कर दोगे तो यहाँ पे हो जाएगा 360 मीटर डिवाइडेड बाय, अब आपका होता है स्पीड। स्पीड देखिए यहाँ पे 72 किलोमीटर आवर्स। तो आप किलोमीटर आवर्स को अगर तोड़ते हो 72 को, तो अभी जैसे कि तोड़े थे 5/18 से, तो इसका आ जाएगा मीटर प्रति सेकंड में कितना? 20 मीटर प्रति सेकंड, जिससे आप डायरेक्ट भाग दे सकते थे। तो 20 मीटर प्रति सेकंड कैंसिल हो जाएगा, यहाँ पे 18 आ जाएगा। इसका आंसर ऑप्शन नंबर ए निकल के आ जाएगा। तो आइए हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है 70 मीटर और 80 मीटर लंबी 2 रेलगाड़ियां क्रमशः 68 किलोमीटर और 40 किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से समानांतर पटरियों पे विपरीत दिशा में चल रही है। दोनों रेलगाड़ी को एक दूसरे को पार करने में कितना समय लेगी? तो इस तरह के क्वेश्चन को हम सॉल्व करेंगे। आइए इसे सॉल्व करते हैं। क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे हम लोग आसानी पूर्वक से। और दूसरी ट्रेन की लंबाई है 80 मीटर। क्लियर? फिर बोला गया था दोनों समानांतर पटरियों पे एक का स्पीड दिया हुआ है 68 किलोमीटर पर आवर और सेकंड का स्पीड है 40 किलोमीटर पर आवर। अब दोनों एक दूसरे को विपरीत डायरेक्शन में चल रही हैं, एक इधर से जा रहा है इधर से। तो पिछले क्लास में हम लोग चर्चा किए थे, अगर ट्रेन विपरीत डायरेक्शन में हो तो सापेक्षिक चाल इक्वल टू 468 प्लस 40 108 किलोमीटर पर आवर। क्यों? अगर कोई डायरेक्शन विपरीत डायरेक्शन में हो और वहां पे दोनों की जो स्पीड होती है, दोनों की स्पीड ऐड हो जाएगी और यहाँ पे कितने से एक दूसरे क्रॉस करेगा? 108 किलोमीटर पर आवर से। अब देखिए, ये तो मैंने भी बताया पिछले क्वेश्चन में ही कि अगर कोई ट्रेन किसी भी ट्रेन को पार करता हो, पुल की पार करता हो, या सुरंग को पार करता हो, या प्लेटफॉर्म की पार करता हो, तो वहां पे एक ट्रेन तो अपनी लंबाई पार करती है, साथ में दूसरों की भी लंबाई पार करती है। यहाँ पे टोटल डिस्टेंस इक्वल टू हम देखेंगे तो टोटल डिस्टेंस मेरा हो जाएगा 70 प्लस 80 इक्वल टू 150 मीटर्स। अब देखिए, 150 मीटर को क्रॉस करने में यहाँ पे जो स्पीड है वो आपका 108 किलोमीटर पर आवर्स है। तो इसे आपका टाइम इक्वल टू क्या हो जाएगा? तो मैंने भी पढ़ा रखा आपको, टाइम इक्वल टू होता है टोटल डिस्टेंस 150 मीटर्स बाय टोटल स्पीड बाय स्पीड। तो स्पीड आपका देखिए यहाँ पे 100 किलोमीटर में है, मीटर में, तो इसे आप मीटर प्रति सेकंड में चेंज कर दोगे तो कितना से गुना हो जाएगा? 5/18 से 9 से 2 टाइम्स में 9 से काटेंगे 1 और 2 फिर 6 हो जाएगा, तो आपका 30 हो जाएगा। 6 × 30 होता है। और टाइम इक्वल टू हो जाएगा, ये कैंसिल हो जाएगा, मीटर प्रति सेकंड ही रहेगा। मीटर से मीटर भी कैंसिल हो गया, कितना गया? 5 सेकंड्स। तो आप देख सकते हैं कि इस क्वेश्चन का आंसर जो होगा ऑप्शन नंबर ए होगा, जो कि आपका 5 सेकंड्स हो गए। तो आप विभिन्न प्रकार के इस तरह के क्वेश्चनों को आप सॉल्व कर सकते हैं। आपको ध्यान में रखना होगा टोटल कॉन्सेप्ट। देखिए यहाँ पे कॉन्सेप्ट में क्या था,
एक दो ट्रेन थे, दोनों की लंबाई दिया गया था 70 मीटर और 80 मीटर, दोनों अपोजिट डायरेक्शन में थे। सापेक्षिक चाल इक्वल टू हो गया 108 किलोमीटर पर आवर। इसे आप मीटर प्रति सेकंड में तोड़ देंगे तो आ जाएगा कितना, 30 मीटर प्रति सेकंड। और जो टोटल डिस्टेंस हो जाएगा ऐड हो जाएगा 150 मीटर्स, उसे टोटल टाइम से डिवाइड कर देंगे तो आपका टोटल जो निकल के आएगा, क्या निकल के आएगा, जो वहां पे निकल के आएगा समय होगा 5 सेकेंड। तो विभिन्न प्रकार के हम क्वेश्चनों पर चर्चा करने वाले, बिल्कुल आप लास्ट तक बने रहे। तो आइए हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक 110 मीटर लंबी रेलगाड़ी 60 किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से चलती है। ये पहला लाइन है, क्या बोल रहा है, 110 मीटर लंबी रेलगाड़ी 60 किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से चलती है। 170 मीटर लंबी दूसरी रेलगाड़ी जो 54 किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से चलती है और समान दिशा में चलती है। यहाँ पे देखिए, पिछले क्वेश्चन विपरीत दिशा में था, इस बार बात हो रही है समान दिशा में। तो समान दिशा और विपरीत दिशा में, विपरीत दिशा में आपने चालों को ऐड किया था, समान दिशा में चालों को माइनस करेंगे तो चलती है। तो को पार करने में पहली रेलगाड़ी को कितना समय लगेगा। तो इसके कहने का तात्पर्य है कि दूसरी रेलगाड़ी को पार करने में पहली रेलगाड़ी को कितना समय लगेगा। तो यहाँ पे देखिए, दोनों क्वेश्चनों में बस समांतर ही था, परंतु एक बात की डिफरेंस थी, यहाँ पे समान दिशा में है, पिछले क्वेश्चन में विपरीत दिशा में था। तो अपने विपरीत दिशा में चालों को क्या किया, ऐड किया, पर समान दिशा एक ही डायरेक्शन में हो तो आप वहां पे चालों को माइनस करेंगे। तो आइए क्वेश्चन तो हम लोग देखते हैं, सॉल्व करते। देखिए, एक ट्रेन थी जिसकी लंबाई दिया 110 मीटर्स और जो सेकेंड ट्रेन है उसकी लंबाई 170 मीटर्स दिया गया है और यह ट्रेन दोनों एक ही दिशा में चल रही है। तो देखिए, यहाँ पे स्पीड इक्वल टू फर्स्ट का दिया है 60 किलोमीटर पर आवर और सेकेंड का स्पीड जो दिया है 64 किलोमीटर पर आवर। अब मैंने अभी आपको सापेक्षिक चाल की परिभाषा दी थी, अगर एक दिशा में हो तो वहां पे सापेक्षिक चाल को माइनस करेंगे, अब विपरीत दिशा में हो तो चालों को जोड़ेंगे। फिर मैंने टोटल डिस्टेंस की बात की थी, 118 प्लस 170 इक्वल टू हो जाएगा 280। अब ऐड कर दो, इधर का सापेक्षिक चाल जो होगा माइनस हो जाएगा, क्यों, क्योंकि दोनों एक ही दिशा में है। तो 60 माइनस 54 इक्वल टू 6 किलोमीटर पर आवर। अगर 6 किलोमीटर पर आवर को हम मीटर प्रति सेकंड में चेंज कर दें, इसमें चेंज कर दें मीटर प्रति सेकंड में, तो 5/18 डिवाइडेड बाय, यहाँ हो जाएगा 6 से कैंसिल हो जाएगा तो 3 टाइम्स, अर्थात 5/3 मीटर प्रति सेकंड। ये क्या निकला, आपका चाल निकला, जो कि आपको मीटर प्रति सेकंड में होगा। अब देखिए, मैंने पूछा है, यहाँ यह क्वेश्चन में पूछा जा रहा है कि पहली रेलगाड़ी को कितने समय में पार कर जाएगी। तो पहली रेलगाड़ी को कितने समय पार कर लेगा या कर जाएगी। तो यहाँ पे आपको टोटल डिस्टेंस बाय टोटल स्पीड, और टोटल स्पीड का तात्पर्य सापेक्षिक चाल कितना हो जाएगा, टाइम इक्वल टू 280 मीटर डिवाइडेड बाय 5/3 ऊपर चला जाएगा आपका, ये कैंसिल हो जाएगा तो कितना आएगा आपका 5 टाइम्स में, और यहाँ पे 3 बच गया तो आपको 56, अर्थात यहाँ पे आप इंटू करते हैं तो 36 18 हो जाएगा, 15 1 16, अर्थात 168 सेकेंड्स। परंतु आपको ऑप्शन में नहीं मिल रहे हैं, इसके लिए आप इसे मिनट में चेंज कर देंगे तो 2 मिनट्स में हो जाएंगे 120 सेकेंड्स, अर्थात तो अभी भी बचा हुआ 48 सेकेंड। तो हम कह सकते हैं 2 मिनट्स 48 सेकेंड्स में एक ट्रेन एक दूसरे को क्रॉस कर जाएगी, या पहली ट्रेन दूसरी को क्रॉस कर जाएगी, या दूसरी ट्रेन पहली को क्रॉस कर जाएगी। तो यहाँ पे टोटल आपको लिया गया समय होगा 2 मिनट्स 48 सेकेंड। तो आपने कॉन्सेप्ट को समझ रखा है। सापेक्षिक चाल, अब ध्यान में यही रखना है आपको कि अगर ये अपोजिट डायरेक्शन में होता तो ये ऐड हो जाता, और एक ही डायरेक्शन में होगा तो वहां पे हम माइनस कर देंगे। क्लियर। सेकेंड टाइम टोटल डिस्टेंस का आपको ध्यान में रखना होगा। जब भी कोई ट्रेन किसी ट्रेन को पार करता है तो वहां पे टोटल डिस्टेंस ऐड करते हैं हम लोग। देखिए इस नेक्स्ट क्वेश्चन आपके डिस्प्ले पे, एक रेलगाड़ी 54 किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से एक प्लेटफॉर्म को 30 सेकेंड में पार करती है। उसके बाद यह रेलगाड़ी 12 किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से
विपरीत दिशा से चलने वाले एक व्यक्ति को 10 सेकंड में पार कर सकती है? तो रेलगाड़ी की लंबाई। यहाँ पे दो क्वेश्चन आपसे बनते हैं, एक तो रेलगाड़ी की लंबाई और दूसरा ये प्लेटफॉर्म की लंबाई भी आपसे पूछा जा सकता था। तो हम विभिन्न प्रकार के क्वेश्चन, क्योंकि देखिए यहाँ पे प्लेटफॉर्म की लंबाई तब पूछा जा रहा है क्योंकि प्लेटफॉर्म की पार करने में चाल दिया गया है। तो अभी आपसे फिलहाल क्वेश्चन में ही पूछा गया है कि रेलगाड़ी की लंबाई क्या होगी, तो हम लोग रेलगाड़ी की लंबाई पे चर्चा करेंगे। मैंने अभी आपको क्या कॉन्सेप्ट दिया था कि अगर कोई ट्रेन किसी भी व्यक्ति को क्रॉस करता है तो किसकी लंबाई को क्रॉस करेगा? वह सिर्फ अपनी लंबाई को क्रॉस करेगा। तो क्वेश्चन आपसे यही था कि एक रेलगाड़ी था। अब देखिए रेलगाड़ी का आपका डिस्टेंस दिया, स्पीड दिया हुआ था कितना, 24 किलोमीटर पर आवर्स, और इसकी जो आपकी डिस्टेंस थी, ये रेलगाड़ी की डिस्टेंस अर्थात लंबाई, इसी आपको पूछा गया वाट। परंतु यहाँ पे कंडीशन क्या दिया था, एक प्लेटफॉर्म को या पार करने में कितना समय ले रहा था? 30 सेकंड का समय ले रहा है। ये जो प्लेटफॉर्म इसे पार करने में 30 सेकंड का समय ले रहा है। परंतु एक व्यक्ति को जो इसी की दिशा में, विपरीत दिशा में, जो इसी की दिशा का पार, एक ही दिशा में इसकी विपरीत दिशा की बात हो रही है तो इस तरह, और एक जा रहा है इस तरह, विपरीत डायरेक्शन की बात हो रही है, और इसका स्पीड जो दिया हुआ 12 किलोमीटर प्रति आवर्स, 12 किलोमीटर प्रति आवर्स। तो यहाँ पे देखिए मैंने अभी बताया कि ये दोनों का सापेक्षिक चाल की मैं बात करूं तो आपकी सापेक्षिक चाल हो जाएगा क्या? तो सापेक्षिक चाल इक्वल टू होता है टोटल डिस्टेंस। सापेक्षिक चाल इक्वल टू होता है, दोनों को चाल विपरीत डायरेक्शन में ऐड कर देते हैं तो 12 और 24 36 किलोमीटर पर आवर हो जाएगा। परंतु सापेक्षिक चाल को मीटर प्रति सेकंड में निकालना है तो इसका आंसर हो जाएगा 36 इंटू 5/18। देखो यहाँ पे कैंसिल हो जाएगा 2 टाइम्स, अर्थात हो जाएगा यहाँ पे 10 मीटर प्रति सेकंड। अब देखिए आपसे पूछा गया है कि यहाँ पे टोटल टाइम नहीं पूछ के आपसे रेलगाड़ी की लंबाई अर्थात डिस्टेंस पूछा जा रहा है। मैंने एक पिछले क्लास में आपको बताया था कि अगर कोई ट्रेन किसी भी व्यक्ति की बात करे सिर्फ, या सिग्नल की या खंबे की बात करे, तो वो सिर्फ अपनी डिस्टेंस को पार करेगी, ना कि उस व्यक्ति की या सिग्नल की या खंबे की, क्योंकि यहाँ पे टोटल डिस्टेंस हो जाएगा जो ट्रेन की लंबाई है, इसे आप x मान सकते हो। तो मैंने मान लिया कि x डिस्टेंस है, तो अब डिस्टेंस इक्वल टू क्या हो जाता है, स्पीड इनटू टाइम। या तो आप क्लियर कर सकते हो कि हमें चलिए टाइम इक्वल टू तो पता ही है, डिस्टेंस बाय स्पीड। तो डिस्टेंस आपका कितना हो जाएगा, डिस्टेंस इक्वल टू x और टाइम इनटू स्पीड। टाइम आपको दिया गया है, यहाँ पे देखिए पार करने में व्यक्ति के द्वारा 10 सेकंड का समय लिया जा रहा है, 10 सेकंड का, तो टाइम 10 हो गया, और यहाँ पे मीटर प्रति सेकंड में आपने यूनिट का निकाल लिया है स्पीड, तो 10 इंटू 10 100 हो जाएगा। तो x इक्वल टू 100 मीटर्स। तो आप कह सकते थे कि ट्रेन की जो लंबाई होगी कितना होगी, 100 मीटर्स। परंतु कभी कभी इसी क्वेश्चन को यहाँ पे ना कि व्यक्ति की लंबाई, ट्रेन की लंबाई पूछ के सिर्फ यहाँ पे प्लेटफॉर्म की लंबाई पूछेगा। तो अब देखो अगर हमें प्लेटफॉर्म की लंबाई पूछा होता तो हम कैसे निकालते। एक क्वेश्चन ये सिर्फ घुमाने के लिए आपको दिया गया है। अगर सिर्फ पूछा होता कि प्लेटफॉर्म की लंबाई क्या होगी तो आप क्या करोगे, प्लेटफॉर्म को देखो, ट्रेन की लंबाई आपने पता कर लिया, प्लेटफॉर्म की लंबाई को y मान लो, तो यहाँ पे हो जाएगा प्लेटफॉर्म को 100 प्लस y डिवाइडेड बाय, देखिए यहाँ पे 30 सेकेंड में, देखिए टोटल डिस्टेंस बाय टाइम इक्वल टू क्या हो जाएगा, डिस्टेंस बाय टाइम इक्वल टू स्पीड। तो यहाँ पे टाइम 30 सेकेंड है, डिस्टेंस बाय टाइम हो गया 30 सेकेंड। अब ये निकल गया डिस्टेंस बाय टाइम से स्पीड इसका दिया हुआ आपका देखिए 24 किलोमीटर पर आवर। क्योंकि देखिए ट्रेन अगर किसी भी प्लेटफॉर्म को पार करेगा तो वो सिर्फ अपनी चाल को पार करेगा। यहाँ पे देखिए चाल को हमने ऐड किया, इसे ऐड नहीं करेंगे। तो यहाँ पे जो स्पीड होगा आपका, जो इससे पार करने में लेगा, वो हो जाएगा कितना, तो 24 इंटू 5/18। कैंसिल करेंगे 6 से तो 4 टाइम्स, इधर 3 पंचों को 20/3 अर्थात 20/3 मीटर प्रति सेकेंड। आप इसे आप सॉल्व कर सकते हैं। 10 से यहाँ पे आ जाएगा 200, इधर इंटू हो जाएगा 200, तो कितना आ जाएगा आपका 100 प्लस y इक्वल टू 200 और y इक्वल टू 100 माइनस हो जाएगा, तो y इक्वल टू भी 100 आ जाएगा। तो आपका ये फाइनल आंसर आ रहा था 100 मीटर्स, अर्थात प्लेटफॉर्म की लंबाई भी कितना है, 100 मीटर्स। तो आपसे सिर्फ पूछा गया ट्रेन की लंबाई क्या होगी, तो ट्रेन की ऑलरेडी मैंने यहीं से निकाल लिया था,
परंतु इस क्वेश्चन में प्लेटफॉर्म की लंबाई भी आपसे पूछी जा सकती थी। तो मैंने ये 100 मीटर कहाँ से लाया, ये व्यक्ति से लाया और व्यक्ति के बाद इसे पुट किया दिया तो प्लेटफॉर्म में निकल गया। तो आप ध्यान देना है, इस तरह के क्वेश्चन में दोनों पूछे जा सकते हैं, या तो प्लेटफॉर्म की लंबाई या व्यक्ति की यहाँ पे समय दिया हुआ है और चाल दिया हुआ था तो ट्रेन की लंबाई तो आपसे पूछा ही गया है। तो आइए नेक्स्ट क्वेश्चन में हम लोग देखते हैं जो कि आपके कॉम्पिटिटिव एग्जाम में पूछे जाते हैं। अक्सर आपको इस तरह के क्वेश्चन देखने को मिलेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन जैसा। तो आइए हम लोग उस पर चर्चा करते हैं। तो आइए हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है क्योंकि आपके कॉम्पिटिटिव एग्जाम में हमेशा इस तरह के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो क्वेश्चन है, दो रेलगाड़ियां विपरीत दिशा में 30 किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से तथा 24 किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से चलती हैं। अर्थात फर्स्ट का स्पीड दिया हुआ 30 किलोमीटर पर आवर्स और सेकंड का स्पीड है 24 किलोमीटर पर आवर्स। क्लियर। तेज चलने वाली रेलगाड़ी धीमी गति से चलने वाली रेलगाड़ी में बैठे व्यक्ति को 6 सेकंड में पार कर जाती है। यहाँ पे रेलगाड़ी की लंबाई की बात नहीं कर रही है, उस रेलगाड़ी में कोई व्यक्ति बैठा हुआ, उस व्यक्ति को पार करने की बात हो रही है। उस व्यक्ति को पार करने में 6 सेकंड का समय लेता है। तो तेज चलने वाली रेलगाड़ी की लंबाई क्या होगी? बिल्कुल सही क्वेश्चन है। तो देखिए, 2 ट्रेन की बात हो रही थी, 2 ट्रेन आप क्लियर कर लोगे। अब पहले ट्रेन की स्पीड इक्वल टू 30 किलोमीटर पर आवर्स, सेकेंड ट्रेन की स्पीड है 24 किलोमीटर पर आवर्स। दोनों का डायरेक्शन आपको एक ही दिशा में बोल रहा है, अपोजिट डायरेक्शन में, विपरीत दिशा में बोला जा रहा है। दोनों की डायरेक्शन विपरीत दिशा में बोला जा रहा है। अब देखिए यहाँ पे सापेक्षिक जो चाल होगी, सापेक्षिक चाल इक्वल टू ऐड हो जाएगा 30 प्लस 24 54 किलोमीटर पर आवर, 54 किलोमीटर पर आवर। अब देखिए 20 जो धीमे गति से चल रही थी ट्रेन, उसमें एक व्यक्ति बैठा हुआ है। तो ये ट्रेन को आप छोड़ दो, वहां पे इग्नोर कर दो इसकी, क्योंकि यहाँ पे क्वेश्चन में देखो बोल रहा है कि धीमी गति में बैठे व्यक्ति को पार करने में 6 सेकंड का समय लगता है। अर्थात यहाँ पे जो स्पीड हो रही है वो व्यक्ति की हम काउंट करेंगे, ना कि ट्रेन की। ट्रेन की में बैठा हुआ पर व्यक्ति उसी स्पीड से आता और इस ट्रेन को क्रॉस करता, तो इसके द्वारा 6 सेकंड का समय लिया जा रहा था। यहाँ पे ऊपर देखिए आपको टाइम इक्वल टू 6 सेकंड दे रहा है। तो एक ट्रेन की लंबाई क्या होगी? इस ट्रेन की लंबाई x होगी। क्लियर। अब इस ट्रेन की लंबाई पता करने के लिए आपको सापेक्षिक चाल की जरूरत होगी। यहाँ पे सेकंड समय जो है आपका सेकंड में है और यहाँ पे चाल जो दिया है किलोमीटर, तो इसे भी हम लोग मीटर प्रति सेकंड में कर देते हैं। तो 5/18 कैंसिल हो जाएगा, तो 3 अर्थात 15 मीटर प्रति सेकंड। तो अब देखिए कि एक सेकंड में 15 मीटर प्रति सेकंड की चाल से, अर्थात एक सेकंड में 15 मीटर का डिस्टेंस तय करता है। तो बताइए कि 6 सेकंड में कितना मीटर का डिस्टेंस तय करेगा? तो टोटल x इक्वल टू हो जाएगा, जो कि x आपका डिस्टेंस है, डिस्टेंस इक्वल टू हो जाएगा टाइम इंटू स्पीड। स्पीड तो आपका 15 आ गया, टाइम 6 दिया हुआ था, तो आपका 90 हो गया, जो कि आपकी दूसरी ट्रेन की लंबाई 90 मीटर होगी। तो देखिए जो आपको तेज गति वाली ट्रेन है उसकी लंबाई कितना मीटर निकल के आ गया? 90 मीटर। बहुत इजी क्वेश्चन था। इस तरह के क्वेश्चन में बहुत बच्चे कंफ्यूजन होते हैं, गलती होने की संभावना इसीलिए होता है क्योंकि सेकंड ट्रेन की भी लंबाई आप खोजोगे, परंतु सेकंड ट्रेन की हम लंबाई क्यों खोजेंगे? क्योंकि हमें बोला जा रहा है कि जो सेकंड ट्रेन में बैठा व्यक्ति उसे पार करने में समय दिया गया है, तो हमें सेकंड ट्रेन की लंबाई से कोई मतलब नहीं है। यही क्वेश्चन बोला गया होता है कि ट्रेन को पार करने में इतना समय लिया और व्यक्ति को पार करने में इतना समय लिया, तो वहां पे ट्रेन की लंबाई की हमें जरूरत होती। तो आज का क्लास को मैं यहीं पे विराम देता हूँ। आज को क्लास आपके ट्रेन के विभिन्न प्रकार को क्वेश्चनों को देखा, आपको बखूबी समझ में आया होगा, क्योंकि इस टॉपिक से आपको पता होना चाहिए कि एक क्वेश्चन तो आपको पूछे ही जाने की संभावना है ही, इसीलिए मैं इस टॉपिक को पहले लेके आया। और साथ में जो बच्चे अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में बेल आइकन को भी क्लिक कर लीजिए, जिससे कि आपको नोटिफिकेशन मिलता रहे। तो आज का इस टॉपिक को मैं यहीं पे विराम देता हूँ। नेक्स्ट डे फिर से हम लोग इसी टाइम पे नेक्स्ट इसी टॉपिक के साथ मिलेंगे और विभिन्न प्रकार के क्वेश्चनों को। और जो बच्चे अभी फर्स्ट बार मेरे चैनल से जुड़े हैं, और भी मैं बहुत सारा लेसन डाल रखा हूँ, जैसे कि एवरेज नंबर सिस्टम का आपको बहुत सारा पार्ट मिल जाएगा, तो आप प्लेलिस्ट में वहां से जाकर देखें। और इंग्लिश का भी, रीजनिंग का भी, जितने भी आपको पार्ट्स में कहीं पे डाउट होता है कमेंट बॉक्स में लिखिए। रीजनिंग का भी मैंने ऑलरेडी डलवा रखा है, और जीएस का जो कि आपके जेई का के प्रिपरेशन के लिए आपको अभी मैं वीडियो भी अपलोड करवाऊंगा।
एकेडमी की टीम की ओर से निरंतर यह प्रयास लगा रहता है कि आपको वो सुविधा दे जो हम ऑफलाइन क्लासों में भी देते हैं, परंतु बहुत सारे किसी भी रीजन बस पूरी नहीं दे पाते हैं। परंतु मेरा यह निरंतर प्रयास लगा रहता है कि जो ऑफलाइन क्लास में हम प्रोवाइड करते हैं वो आप लोग को ऑनलाइन क्लासेस में भी प्रोवाइड करें। इसी के साथ आज के इस वीडियो को मैं यहीं पे क्लोज करता हूँ। तब तक के लिए ऑल